हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है ब्यूटी विद तबस्सुम के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ कि जिन्हें अस्थमा या दमा की परेशानी है, कोई सांस लेने में दिक्कत है, जिनकी श्वास नली के अंदर थोड़ी स्वेलिंग आ जाती है यानी कि सूजन आ जाती है और बलगम ज़्यादा होता है, तो उनके लिए मैं एक छोटी सी ऐसी औषधि लेके आई हूँ जिसका आप नियमित रूप से अगर सेवन करते हैं तो आपको उसके सेवन से बहुत आराम मिलेगा और आपके लिए बहुत लाभदायक होगी और धीरे धीरे ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी। और ये एक आयुर्वेदिक दवा के रूप में मानी जाती है। जो लोगों को पता नहीं है तो मैं बताती हूँ कि ये बहुत अच्छी दवा होती है आयुर्वेदिक। तो मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको जल्दी से बताती हूँ कि वो कौन सी गुणकारी औषधि है जिसको आप नियमित रूप से अगर सेवन करेंगे तो आपको दमा के मरज में सांस लेने में बहुत आराम मिलेगा। तो चलिए, उसके लिए हम सबसे पहले लेते हैं फ्रेंड्स हल्दी। हम हल्दी ले लेंगे। हल्दी हर एक के घर में पाई जाती है। हल्दी बहुत गुणकारी होती है, एंटीबैक्टीरियल होती है। इसमें एंटीबायोटिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और हमारे शरीर को बहुत फ़ायदा पहुंचाते हैं। ये बहुत गुणकारी होती है फ्रेंड्स। तो हम आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर ले लेंगे। ये मैं डालती हूँ और इसके अंदर हम 2 चम्मच शहद मिलाएंगे। तो ये मैंने शहद ले लिया है, आपको मार्केट में मिल जाएगा। आप किसी को अच्छा शहद लीजिएगा। अगर आपको ओरिजिनल शहद मिल जाए तो वो बहुत बेस्ट है, वरना आप कोई भी ऑर्गेनिक शहद ले सकते हैं। तो आधा चम्मच हल्दी में हमें फ्रेंड्स 2 चम्मच शहद डाल देना है। और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, शहद में भी एंटीबायोटिक तत्व पाए जाते हैं और ये भी हमारे शरीर की बीमारियों को दूर करने में बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। हल्दी और शहद अब अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब आप देख सकते हैं ये एक पेस्ट बन गया है। इसको आपको सुबह शाम ले लेना है। ये 1 चम्मच आपको सुबह, ये 1 चम्मच आपको दवा के रूप में, औषधि के रूप में सुबह और शाम खाना है। 1 चम्मच सुबह खाना है आपको, 1 चम्मच शाम को खाना है और इसके बाद आपको हल्का गुनगुना पानी ले लेना है। तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत अच्छी दवा है। इसका अगर आप नियमित रूप से सेवन करेंगे तो आपको दमे में बहुत फ़ायदा मिलेगा, अस्थमा में बहुत फ़ायदा मिलेगा और आपकी जो सांस की नली में जो तकलीफ है, सांस लेने में दिक्कत है, उसमें आपको बहुत आराम मिलेगा और धीरे धीरे आपका बलगम जो है वो हल्के हल्के बाहर निकलने लगेगा। तो इसका आप 1 महीने तक सेवन करें और इससे जो आपको फ़ायदा मिलेगा वो आपको महसूस होगा, आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आप इसे ज़रूर, इस नुस्खे को अपनाइए। ये बहुत अच्छा नुस्खा है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।